अस्सलाम वालेकुम। हम डॉक्टर काजी अंसर अली। और कफ़ पे बात हो रही थी। कफ़ की फिर एक नई रेमेडी। जिन बच्चों को टॉन्सिलाइटिस हो जाता है, ये बच्चों की खास दवाई है और बूढ़ों की। टॉन्सिल्स के अंदर गला स्वेल कर जाता है और अ, एक गीगिंग सी कफ़ हो जाती है और वो रात को ज़्यादा होती है। इसकी निशानी होती है कि बच्चा सॉलिड नहीं खा सकता, लिक्विड मांगता है। सॉलिड से उसको मसला होता है, या वॉमिटिंग कर देता है या पेन होती है उसको निकलते हुए, स्वेलिंग करते हुए। उसके साथ जो खांसी होती है स्वाइलेंट टॉन्सिलाइटिस के साथ, उसमें ब्राइटा काब बड़ी अच्छी रेमेडी है। ब्राइटा काब को 30 में सुबह दोपहर शाम यूज़ करें, इंशाल्लाह कफ भी चली जाएगी और टॉन्सिल स्वेलिंग और गले की जो पेन है वो भी चली जाएगी। शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।